क्या आप जानते हैं कई बार स्नोबोर्डिंग करते समय पहाड़ों की बर्फ भी इसके साथ खिसकने लगती है। ये इतना खतरनाक होता है कि अगर कोई इंसान इसकी चपेट में आ जाए तो वो बर्फ में कई फीट नीचे भी दब सकता है। आखिर पहाड़ों पर पैरों तले बर्फ क्यों खिसकने लगती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब किसी ढलान वाले पहाड़ पर एक जगह से बर्फ खिसकना शुरू होती है तो अपने साथ बाकी की बर्फ को भी नीचे लेकर गिरती है। ऐसे में धीरे धीरे और बड़ा होता जाता है और इसकी स्पीड भी बढ़ती जाती है। पहाड़ों से इस तरह बर्फ खिसकने को हिमस्खलन या एवलांच कहा जाता है। आखिर ये क्यों होते हैं? तो दोस्तों, जब पहाड़ों पर छोटे भूकंप के झटके लगते हैं तो बर्फ अपनी जगह से खिसक जाती है। लेकिन जब स्नोबोर्डिंग करने वाला इंसान ऐसी जगह से गुजरता है तो जहाँ की बर्फ ज्यादा स्टेबल ना हो, तो ऐसे में एक जगह की बर्फ खिसकने से धीरे धीरे वो पूरे पहाड़ की बर्फ को भी गिरा सकती है।